अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आपको एक ऐसे एसी की तलाश है आप किसी भी रूम में लेके जा सकते हो या फिर आपको उसकी फिटिंग ना करनी पड़ती हो, मूवेबल हो। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक ऐसा ही एसी जिसको कहते हैं पोर्टेबल मोबाइल एसी इसको बोलते हैं। ब्रांड न्यू में है, भी रूम में लेके जाना चाहें लेके जा सकते हैं। इसकी बैक साइड पे ये पाइप लगेगा। ये पाइप आपने सिर्फ खिड़की से बाहर निकालना होता है, इसकी मुकम्मल फिटिंग होती है और ये एसी आपका लग जाएगा। इसको आप यहाँ से ऑपरेट भी कर सकते हैं और रिमोट से भी ऑपरेट कर सकते हैं। हीट एंड कूल के साथ है और इसमें इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ है। इसको अगर आप 2 kV का आपके पास सोलर सिस्टम लगा है उस पर भी चला सकते। तो नाज़रीन, अगर आप ये परचेज करना चाहते हैं, लाहौर जोहर टाउन जीवन मार्केट में हमारी ब्रांच है 7 स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से, शाहिद प्लाजा के अंदर ग्राउंड फ्लोर के ऊपर 11 नंबर शॉप है। यहाँ पे विजिट करके ले सकते हैं। अगर आपने ऑनलाइन परचेज 3029400101 ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, इसके ऊपर व्हाट्सएप करके आप मजीद मालूमात ले सकते हैं।